ये है एमहर्स्ट फीजेंट, दुनिया का सबसे खूबसूरत और रंग बिरंगे पक्षियों में से एक, जिसका चमकीला नीला, सफेद और लाल पंख इसे बेहद खास बनाता है। खतरा महसूस होते ही यह अपने गले के पंख फैलाकर एक शानदार केप बना लेता है और उड़ने से ज्यादा दौड़ना पसंद करता है। अपनी इसी अनोखी खूबसूरती से यह हर किसी को हैरान कर देता है। ये है कोयल, एक ऐसा पक्षी जो अपनी मीठी आवाज के लिए जाना जाता है, जो खुद घोंसला नहीं बनाता बल्कि अपने अंडे को कौवा के घोंसले में देता है। नर कोयल काले रंग का होता है जबकि मादा भूरे धब्बेदार रंग की होती है। यह फलों और कीड़ों को खाता है और गर्मियों में इसकी मीठी आवाज सबसे ज्यादा सुनाई देता है। ये है अफ्रीकन फ्लाई कैचर, अफ्रीकी जंगल का सबसे स्टाइलिश और खूबसूरत पक्षी, जिसकी लंबी रिबन जैसी पूंछ हवा में ऐसे लहराता है जैसे कोई डांस कर रहा हो। यह मुख्य रूप से उड़ते हुए कीड़ों का शिकार करता है, जिसे वैज्ञानिक भाषा में हॉकिंग कहा जाता है। छोटा होने के बावजूद यह अपनी तेज उड़ान और शिकार क्षमता के लिए जाना जाता है। ये है गार्डन ईल, एक अनोखी समुद्री मछली जो रेत के अंदर बिल बनाकर रहती है और सिर्फ अपना सिर बाहर निकालती है। ये हमेशा कॉलोनी में रहती हैं और समुद्र की लहरों के साथ ऐसे झूमती हैं जैसे कोई फसल हवा में लहरा रहा हो। खतरा महसूस होते ही ये तुरंत अपने बिल में छुप जाती हैं और प्लैंकटन खाकर अपना जीवन बिताती हैं। ये है गुलपर ईल, समुद्र की गहराइयों का एक अजीब और डरावना जीव, जिसका मुंह इतना बड़ा होता है कि यह अपने से बड़े शिकार को भी निगल सकता है। इसकी पूंछ में चमकने वाला अंग होता है जिससे यह अंधेरे में शिकार को आकर्षित करता है। यह 3000 से 4000 फीट की गहराई में रहता है, जहां बिल्कुल अंधेरा होता है।